लाठी से डरे न डंडे से डरे न गोली से डरे न जेल से डरे न फांसी के पंजे से डरे ऐसे डर न डरने वाले मेरे पुराने और वो साथियों जिन्होंने मुझे देखा नहीं है मेरे लंदन आने के बाद वो पैदा हुए और आज वो 20, 18, 16 साल 20 साल 21 साल 22 साल के हो चुके हैं वो जिस अकीदत और मोहब्बत से मुझसे प्यार करते हैं बसा औकात तो मुझे ऐसा लगता है कि सीनियर कारकुन जो 40-40 बरसों से काम कर रहे हैं 35-35 साल से काम कर रहे हैं वो इन नए साथियों को जिन्होंने कभी अपनी आंखों से जिस्मानी तौर पर मुझे देखा नहीं वो इतना नस्ब सब्त में और इस तरह काम कर रहे हैं कि ये तरबियत खुद हासिल कर रहे थे तो उनमें हल्की हल्की जेलसी पैदा होती है ऐसा कैसे है ऐसा इसलिए है कि इनकी रूहें जहां भी थी आलम बरज़ख में थी अल्लाह मियां को मालूम है जहां थी उन्हें मालूम था इशारे थे अल्लाह के उनके पास उन्हें कहां जाना है तो वो जहां जहां थी दुनिया में आने से पहले वहीं से तमाम ऐसा लगता है लेक्चर्स फिक्र नशस्त सुन रही हूँ और पुराने साथियों से मजबूत साथी तो वो निकल के आ रहे हैं जिन्होंने देखा नहीं मुझे उन साथियों को भी मुखातिब करता हूँ मासूम बच्चे और बच्चियों को मुखातिब करता हूँ और खवातीन का क्या कहूँ खवातीन का तो हमेशा से पहला नंबर रहा है पहला नंबर रहेगा
बच्चे छोटी छोटी मासूम बच्चियां क्या चीज है आई डोंट नो लेकिन छोटे छोटे तोतली तोतली आवाजों में میڈیکل کیمپس چلانے کے لیے ایمبولینسز چلانے کے لیے
واحد واحد ادارہ ہے جو اس کی میڈیکل خدمات بھی ہیں, جو اسکول بھی بنا رہا ہے, جو یونیورسٹی بھی بنا رہا ہے, دنیا کی بہترین یونیورسٹی نذیر حسین یونیورسٹی تعمیری تعمیر کے آخری مراحل میں ہے اور شروع بھی ہو چکی ہے وہاں کلاسز, اور ایک اسکول بھی ہم نے تعریف دی برطانوی امریکی انتہائی اعلیٰ درجے کی معیار کے معیار کے طرز کا کراچی میں تعمیر کیا ہے, اور ہم اسکولوں کا جال بچھونا چاہتے ہیں پورے پاکستان میں, یہاں اسٹینڈرڈ اور کوالٹی ایجوکیشن دی جائے, جہاں کوالٹی ایجوکیشن دی جائے, جہاں کوالٹی ایجوکیشن دی جائے, میں تمام کارکنان کو اور عوام کو رمضان کی آمد میں چند روز باقی ہیں, رمضان کی آمد سے پہلے سب کو رمضان المبارک کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ رمضان المبارک کے قریب آتے ہی ملک میں اشیاء کی قیمتوں میں اضافہ ہو جاتا ہے, اشیاء صرف کی قیمتوں میں کمی کرنے کے بجائے اس میں اضافہ ہو جاتا ہے, اور انہیں کنٹرول کرنے والا کوئی بھی نہیں ہوتا. مسا اوقات تو غریب صرف پانی اور نمک سے روزہ کھولنے پر مجبور ہو جاتے ہیں. تو میں پہلے میں رمضان المبارک میں سستے اسٹالس لگوایا کرتا تھا, لیکن اب چونکہ کام بہت زیادہ بڑھ گیا ہے اور ملک کے حالات بہت اگر وہ ہیں بہت نازک ہیں, تو احتیاط کے طور پہ ہم وہ سستے پھلوں کے اسٹال لگانے سے قاصر ہیں فی الحال. لیکن میں پھل والوں سے, میں دکانداروں سے بھی کہتا ہوں, آپ منافع ضرور کمائیے, یہ اللہ نے منافع کا مہینہ بنایا ہے, لیکن اتنا کہ کم از کم دوسرے زیادہ نہیں, چند رقموں کے ساتھ اپنے بال بچوں کے ساتھ روزہ تو آرام کے ساتھ کھول سکتے ہیں, لہٰذا قیموں میں کمی کیجیے, اللہ آپ کے کاروبار میں برکت عطا فرمائیں گے. اور حکومت سے کہتا ہوں کہ آپ کی جو ٹیمیں ہیں, جہاں انسپیکٹرس فوڈ انسپیکٹرس وغیرہ پر آپ اربوں روپے مہینہ خرچ کرتے ہیں ان کی تنخواہوں پر, انہیں پابند کیجیے کہ جہاں جہاں بہت زیادہ مہنگی چیزیں بیچی جا رہی ہیں, عام نرخوں سے زیادہ نرخ میں بیچی جا رہی ہیں, ان کے خلاف وہ ایکشن لیں. یہ فلاحی ادارہ خدمت خلق فاؤنڈیشن کا ہر سال اس کی مدد کا سلسلہ جاری رہتا ہے, طلباء کی فیس ہے, معذور افراد کی فیس ہے, یتیموں کی فیس ہے جو مستحق ہیں, ان کے گھر بار کا خرچہ ہے, یہ خاموشی سے جاتا ہے, کسی کو پتہ بھی نہیں ہے, اللہ جانتا ہے اور جانتی ہے. تو ہم اس کے علاوہ ایک بڑا پروگرام کرتے ہیں رمضان المبارک کے آخری اشرے سے, جس میں ہم کروڑ روپے کا فری سامان تقسیم کرتے ہیں, جس سے ایک طرف امداد بھی ہو جاتی ہے اور دوسری طرف لوگوں کو بنے بنائے
करने वाले दो चार होते हैं, बदनाम पूरी तहजीब होती है। खास तौर गुनान ये करते हैं कि कहीं जाते हैं तो वो लिख कर रसीद दे देते हैं, 3,000, 2,000, 1,000। ये जो आप लिख के देते हैं तो अगर आपको कोई दे भी देगा तो याद रखिए इसके अजाब ही कौते हैं, फिर किसी भी शक्ल में नारा ऐसा न कीजिए। हम एमक्यू की तरफ से आए हैं आपको अगर बखुशी मरजा किसी और पार्टी को देना है वो खाली दे दीजिए, चरम है कुर्बानी और चरम है कुर्बानी से आप जो है तो एमक्यू को देना चाहिए। जोर जबरदस्ती कहीं ना कहीं जाए किसी जगह से मुझे सुनने को न मिले कि जोर जबरदस्ती का अमल किया जा रहा है, नज़्म व ज़ब्त की सख्ती से पाबंदी की जाए और जहाँ जाए वहाँ पर बहुत हुस्न व अख़लाक़ के साथ इसको ये माजगार हम असल में खिदमत कदम फाउंडेशन रिवाज ज़कात और फितरे अदा करने निकले आप बरए हमारे मंशूर और काम को देखना चाहें तो देखिए और इतने देर में हम बराबर वाले घर में ऊपर आते हैं। आप देख लीजिए अगर आपका मन कहे मन चाहे आप मदद कर दीजिए। एक तरीका तो ये हो गया है, दूसरा तरीका बताओ ठाव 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 रावल पंजाब के लोग
کہ یہ دھمکیاں بند کروائیں. میں صدر پاکستان سے کہتا ہوں وہ کہ آپ انہی کی پارٹی کے ہیں لیکن اب آپ صدر ہیں تو آپ صدر سب کے ہیں. صدر صاحب ان کے کان تو پکڑے ہیں, ہاتھ کر کیا رہے ہیں؟ یا ہر ان کے والد اور گھر والوں کو دھمکیاں دے رہے ہیں. جہاں ماتم ہو رہا ہوں یہ شسی بھی بنے ہوئے ہیں. اکیلے آپ سمجھائیے ورنہ ہم حسینی لوگ ہیں, ہمیں یزیدیوں سے دو دو ہاتھ کرنا خوب آتا ہے. جمع کرائیں اور اس کا اعلان جلد کر دیا جائے گا.
आजकल में नंबर भी आ जाएगा और मकाम होगा KKM, या अखबार में आ जाएगा तो उस ब्रांच में कहीं भी आप जमा मुल्क के किसी गोशे में भी जमा करा सकते हैं। तो KKM में आ जाएगा IGP में, वो अमानत उनको वैसे ही जैसे आएगी पहुंचा दी जाएगी। साथियों, मेरे भाव बहनों और दीगर सियासी जमातों से भी अपील करूंगा, वो भी इससे कसम के मुतालबात करके अमल करें, उनके लिए इमदादी सामान जमा करें, तिब्बी सामान जमा करें। MQM की लीगल एड कमेटी भी वहां पहुंच चुकी है और MQM की बहुत सी टीमें वहां पहुंच चुकी हैं ऑलरेडी। जैसा कि जलजले में हुआ था 1995 में, ऐसा ही अमल शुरू हो चुका है। मैं आपको दो तीन चीजें और बताना चाहता हूँ, उसके बाद आप अपना काम कीजिए। आपको मालूम है क्या, आशा डैम बनाने के लिए हुकूमत ने चल्लास और उससे मुल्का लोगों ने जो जमीनें खाली कराई थी, तो चल्लास के लोगों ने कहा कि देखिए आप दया पर आशा डैम बना रहे हैं मुल्क के लिए, मुल्क की एनर्जी के लिए, मुल्क की बेहतरी के लिए, हम अपना बरसों का घर बार छोड़ देते हैं। उन्होंने जमीने दी थी खाली, ये आप जमीने ले जाए, लेकिन उनको मुआवजा नहीं दिया गया। वहां उनकी जमीनों पर अमीर लोगों ने कब्जा कर लिया और 80% आबादी अल्लाह की वो बेघर है, गरीब है। उन्होंने बड़ी कुर्बानियां दी है, हुकूमत का फर्ज है कि इन बेघर चल्लास के लोगों को घर फराहम करे, अमीरों से कब्जा खाली कराए, क्योंकि ये सरासर ज्यादत है। MQM ने बारहा कौमी असेंबली सेनेट में इस मसले पर आवाज उठाई, लेकिन हुक्मरानों के कान में जो तक नहीं रहेगी, इस मसले को हल किया जाए और जो जमीनें या अमीर से के मुतासरीन चालास के लोग हैं उनको की जाए, उनका मसला हल किया जाए। मेरे साथियों, मेरे भाइयों, आपके सामने चंद एक और बातें रख कर इजाजत चाहूंगा। अदब एहतराम अदाब हाथ से ना छोड़े, अपना डिसिप्लिन कायम रखें, अपना डिसिप्लिन कायम रखें और अपने बात को बरकरार रखें और एक दूसरे का अदब करें और मजाक छोरापन ये खत्म कर दें। कारकुनान कोशिश करें, जिम्मेदारान भी कोशिश करें कि वो गुटके वगैरह से, पान वगैरह से परहेज करें। ये मुस्तकिल में अपील कर रहा हूँ मेरे साथियों को, कि मैंने देखा है इनमें अक्सरियत जो है वो जल्द से जल्द मुब्तला हो जाती है। तो अगर एहतियात कर लेंगे आप, 3 महीने आपको मुश्किल से मुश्किल पड़ेंगे, लेकिन उसके बावजूद बाद आपकी हिफाजत हो जाएगी। लिहाजा अपने अंदर अच्छी अच्छी बातें पैदा कीजिए, सेहतमंद बातें पैदा कीजिए, इसी में आपके लिए एक बेहतर शहरी साबित हो सकते हैं। बीमार सोल्जर इज नो सोल्जर, बीमार वर्कर इज नो वर्कर, यह समझ लीजिए आप। आपको सेहतमंद होना है साथियों, इजाजत दीजिए। KTC जो थे, KTC है,
चाहता हूँ।